दोस्तों, ये बंदा इस कचरे सी गाड़ी को भंगार में से उठा कर लाता है। उसके बाद ये इसके डिस्क ब्रेक्स को अच्छे से क्लीन करता है। इसके बाद ये इसके पेंट को रिमूव करके इसमें नया पेंट करता है। अच्छे से पेंट को करने के बाद आप इस बाइक के रिजल्ट्स देख सकते हैं।